सम इंटरेस्टिंग फैक्ट्स अबाउट एरोप्लेन। क्या आप जानते हैं एरोप्लेन को डीजल और पेट्रोल से नहीं उड़ाया जाता, उसे एक स्पेशल फ्यूल से उड़ाया जाता है। बट डीजल और पेट्रोल से भी वो उड़ सकता है, बट उड़ाया इसलिए नहीं जाता क्योंकि 40,000 फीट ऊपर में डीजल और पेट्रोल जम जाएगा जितना ऊपर एरोप्लेन जाता है, इसलिए उसे उड़ाया जाता है एक स्पेशल फ्यूल से। उसका नाम है जेट फ्यूल। जेट फ्यूल का फ्रीजिंग पॉइंट -47 डिग्री होता है। वो स्ट्रेटोस्फेयर के भी ऊपर उड़ता है हमारा एरोप्लेन, जो हमारे बादल से भी ज़्यादा ऊपर उड़ता है, इसलिए वहाँ पे कोई डस्ट पार्टिकल्स नहीं होते। तो एरोप्लेन में जो फ्यूल होता है उसकी भी बचत होती है, मतलब कम यूज़ होता है। ऐसे ही फैक्ट के लिए लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर कीजिए।